अब कौन सा टॉपिक है? अप्रोच टू द पेशेंट विथ है हार्ट मर्मर, पहला पार्ट। ठीक है, क्या है हार्ट मर्मर, होता क्या है? तो हार्ट मर्मर एक ऑडिबल क्या है, वाइब्रेशन होता है। क्या ऑडिबल वाइब्रेशन करने का मतलब वैसा वाइब्रेशन जो ये हमें सुनाई दे। और ये क्यों होता है? ड्यू टू इंक्रीज टर्बुलेंस फ्रॉम एसिलेटेड ब्लड फ्लो थ्रो नॉर्मल। मतलब क्या होता है, टर्बुलेंस बढ़ जाना, मतलब कि नैरो ज़्यादा हो जाएगा, जिसके कारण ब्लड फ्लो क्या होता है, ज़्यादा होता है, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, हमें एक ऑडिबल वाइब्रेशन सुनाई देगा, उसी को कहते हैं मर्मर। मर्मर क्या हो जाएगा, ये क्यों होता है? तो इंक्रीज टर्बुलेंस फ्रॉम एसिलेटेड ब्लड फ्लो। ठीक है। अब ऑर्फिस क्या होता है? तो वो जो गोल वाला होता है ना, उसको ऑर्फिस कहते हैं। वो नॉर्मल रहे या एबनॉर्मल रहे उससे मतलब नहीं है, सिर्फ टर्बुलेंस बढ़ जाता है। क्यों? इंक्रीज ब्लड फ्लो के कारण, तो उसके कारण एक ऑडिबल वाइब्रेशन होता है, उसी को कहते हैं हार्ट मर्मर। ठीक है। फ्लो थ्रू ए नैरो, पहले बोला ना नैरो हो जाता है, और इरेगुलर ऑरिफिक्स इनटू द डायलेटेड वेसल और चैम्बर। मतलब क्या है, वेसल या चैम्बर क्या है, डायलेटेड है, लेकिन जो उसका ऑरिफिस है वो क्या है, छोटा हो गया या इरेगुलर हो गया है, उसके कारण भी हमें क्या होता है, हार्ट मर्मर होता है। मतलब वेसल है जो बड़ा है, लेकिन जो उसका ओपनिंग है ना वो छोटा हो गया है या एबनॉर्मल हो गया है। ठीक है। और बैकवर्ड फ्लो थ्रू द इनकम्प्लीट वाल्व। अब क्या दो उस समय पढ़े थे ना, एक पढ़े थे एस्टिनोसिस, एक पढ़े थे रिगर्गिटेशन। एस्टिनोसिस में नैरो हो जाता है, रिगर्गिटेशन में ओपन अच्छा से नहीं हो पाता है, मैंने क्लोज अच्छा से नहीं हो पाता है, तो हमेशा जाते रहता है, तो बैक फ्लो होता है। तो वही कह रहा है, तो बैक फ्लो होगा क्योंकि इनकम्प्लीटेंट वाल्व, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट या पैटेंट डक्टस अल्ट्रुएसस, ये तीनों के कारण क्या होता है कि ये अच्छा से क्लोज माने वो क्लोज नहीं हो पाता है। किसके कारण? तो इनकम्प्लीटेंट वाल्व, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट से पता ही चला है कि सेप्टम में क्या हो रहा है, डिफेक्ट हो रहा है। मतलब वो जो ऊपर से नीचे जाता है ना, उसमें डिफेक्ट हो जाता है, होल बन जाता है, जिसके कारण ब्लड ऑटोमेटिक पास करने लगता है। और पैटेंट डक्टस अल्ट्रियोसस, पैटेंट डक्टस अल्ट्रियोसस मेनली बच्चे में होता है, तो क्योंकि उसमें तो पूरा ऑक्सीजनेटेड होता है, लेकिन जब वो बच्चा बाहर निकलता है, फीटस जब बाहर न्यूबॉर्न होता है, तो वो पैटेंट डक्टस अल्ट्रियोसस को बंद हो जाना चाहिए, लेकिन वो बंद नहीं होता है, तो उसी डिजीज को कहते हैं पैटेंट डक्टस। और उसमें क्या होता है, ब्लड ऑटोमेटिक एरोता से वेन में जाता है, वेरोता से तो क्या होता है, इसके कारण साइनोसिस हो जाता है। ऐसा ये सब डिजीज है। ठीक है। मतलब पूरी तरह से बल्ब का नहीं बंद होना, और ये नैरो ऑरिफिक्स मतलब पूरी तरह से बंद हो जाना। ठीक है। तो एक स्टेनोसिस, एक रिगर्गिटेशन, इसके कारण ये हार्ट मर्मर होता है। ठीक है। द ट्रेडिशनली आर डिफाइंड बाय द टाइमिंग विद इन द कार्डिक साइकिल। ये टाइमिंग पे डिपेंड करता है। देखते हैं दो, एक होता है सिस्टोलिक मर्मर, वहाँ पर मैंने पढ़ाया था ना, जो हार्ट साउंड है S1 था या S2 था, देखो सिस्टोलिक मर्मर, तो इस किसके कारण S2 होता है, S1 होता है जो फर्स्ट साउंड होता है, सेकंड साउंड क्या होता है S2। ठीक है। लेकिन S2 क्या होता है, डिवाइड हो जाता है दो साउंड में। ठीक है। A2 और P2। A2 मतलब एरोटिक में और दोबारा साउंड सुनाई देना, और P2 मतलब परमोरली में दोबारा साउंड सुनाई देना। ठीक है। तो ये इस तरह से हुआ, मतलब सिस्टोलिक साउंड दो बार में डिवाइड हुआ। S1 जो फर्स्ट होता है लव, S2 जो दब होता है सेकंड साउंड क्या होता है, दो बार कभी कभी क्या होता है, ये सुनाई देता है। अगर एरोता पे सुनाई दिया तो A2, और अगर परमोली पे सुनाई दिया तो P2। ठीक है। देखिए वही कह रहा है, S1 तो नॉर्मल है, S2 कभी कभी क्या हो जाता है, दो बार सुनाई देता है, A2 और P2, एरोता पे A2 और परमोली पे P2। और OS क्या होता है, OS को कहते हैं ओपनिंग स्नैप। पहले ही बताया था ना कि ये क्या हो जाता है, नैरो हो जाने के कारण क्या मटेरियल भर बहुत स्पीड में क्या होता है, ब्लड आने लगता है, जो टकराता है क्या से, वॉल से, जिसके कारण क्या होता है, एक साउंड आता है जिसको कहते हैं ओपनिंग स्नैप। ठीक है। क्या कह रहा है, जो पहला फिगर है वो प्री सिस्टोलिक मर्मर ऑफ माइट्रियल या ट्राइकैप्सिस स्टेनोसिस के कारण हो रहा है। तो पहला जो साउंड है ए को देखिए, ए में क्या है, S1 और S2 के बीच में कोई भी साउंड नहीं है,
तो ये किसके कारण हो रहा है? ट्राइकैप्सिड या माइट्रियल एस्टिनोसिस। एस्टिनोसिस कहने का क्या मतलब है? नैरो हो गया है। अगर नैरो हो गया है तो ब्लड तो जाएगा नहीं, तो कोई भी साउंड नहीं आएगा। देखिए अच्छा से समझिएगा, समझ में आ गया? S1 S2 के बीच में कोई साउंड नहीं है। अब बी क्या कह रहा है? वो प्रीसिस्टोलिक था, उसको क्या कहते हैं? जब कोई भी साउंड S1 और S2 के बीच में नहीं रहता उसको कौन सा मरमर कहते हैं? प्री मरमर। मतलब कि सिस्टोलिक से पहले ही आवाज़ हो गया। देखो S1 से सिस्टोलिक क्या स्टार्ट होता है? S2 पे हिंद होता है, तो S1 के पहले ही क्या हो गया? साउंड हो गया, तो इसको कहेंगे प्री सिस्टोलिक मरमर। ठीक है। अब बी को क्या कहते हैं? होली सिस्टोलिक मरमर ऑफ द माइट्रियल वर्ब और ट्राइकैप्सिड वर्ब और वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। देखो अब दोनों के बीच में क्या आ गया है? वाइब्रेशन आ गया है। तो ये किसको? S1 S2 के बीच में आ गया, तो इसको ये किस डिजीज के कारण होता है? या तो होलोसिस्टेलिक या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। ये क्या है? होलोसिस्टोलिक या अब होलो का मतलब देखो, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में क्या बताया था कि एक होल बन जाता है जिसके कारण दोनों तरफ का खून मिक्स हो जाता है। सेप्टल डिफेक्ट है ना, सेप्टम में डिफेक्ट आ जाता है। सेप्टम कैसे कहते हैं? जैसे देखो दो गो वेंट्रिकल है, चैम्बर है, तो बीच में एक सेप्टम है, मतलब कि दोनं के बौद्ध है। जैसे दो नाक है, नाक के बीच में ये जो है बीच में, उसको सेप्टम बोलते हैं। तो इसमें होल हो गया। ठीक है, तो ऐसे ही याद करो कि होलो एस्टोलिक या वेंट्रिकुलर सेप्टम डिफेक्ट में क्या होता है? बीच में साउंड आ जाता है। S1 और S2 के बीच में साउंड नहीं, वाइब्रेशन। ठीक है। प्रीसिस्टोलिक मरमर में S1 से पहले। ठीक है। होलोसिस्टोलिक या वेंट्रिकुलर सेप्टम डिफेक्ट में S1 और S2 के बीच में, और कंटिन्यूअस रहता है, कोई भी ये बीच में नहीं है। ठीक है। अब देखो सी में क्या है? एरोटिक इंजेक्शन। मतलब क्या हो गया कि एकाएक किया है। ठीक है। मरमर क्या है? बिगिनिंग विद द इंजेक्शन क्लिक एंड फेडिंग बिफोर द सेकेंड ग्रुप। मतलब कि जब इंजेक्शन होगा तो वो ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन जब S2 तक जाते जाते वो कम हो जाएगा। देखो ये क्या हो गया? यहाँ तक इंजेक्शन हो गया और यहाँ पर एकाएक खून खत्म हो गया। तो समझ में आ गया? अब क्या कह रहा है? डी, उसको क्या कहेंगे? एरोटिक इंजेक्शन के कारण हो रहा है। डी में क्या कह रहा है? सिस्टोलिक मर्मल विथ परमोली एस्टिनोसिस स्प्लीलिंग द एरोटिक सेकेंड साउंड। पर डी है ना, डी में क्या है? सिस्टोलिक मर्मर कर रहा है जिसमें परमोलिक एस्टिनोसिस हो गया है। ठीक है। थ्रू द एरोटिक सेकेंड साउंड परमोली वल्व क्लोजर बीइंग डिलेड। अब देखते हैं क्या होता है। डी देखो क्या कह रहा था कि एस्टिनोसिस के कारण परमोली क्या हो गया है? क्लोज हो गया है। ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ डी में क्या कह रहा है? सिस्टोलिक परमोली एस्टिनोसिस। परमोली एस्टिनोसिस हो गया जिसके कारण परमोली वल्व क्लोजर क्या हो गया? डिले हो गया, मतलब कि वो बाद में आएगा। ठीक है। परमोली एस्टिनो दो तरह का वल्व होता है ना, एरोटिक परमोली। एरोटिक परमोली दो तरह का वल्व होता है। ठीक है। तो परमोली क्या हो गया? एस्टिनोसिस होने के कारण वो डिले हो गया, मतलब बाद में आएगा। तो देखो इसमें एरोटिक पहले आ गया ज़्यादा, तो हमें कौन सा सुनाई देगा? एरोटिक सुनाई देगा। ठीक है। अब ई में देखो, ई में क्या कह रहा है? एरोटिक परमोली डायस्टोलिक मरमर। ठीक है। देखो हाँ, ये S1 से पहले हो रहा है तो प्री सिस्टोलिक, S1 S2 के बीच में हो रहा है तो सिस्टोलिक, अब S2 के बाद होगा तो डायस्टोलिक। देखो ये S2 के बाद हो रहा है ना, तो ये डायस्टोलिक मरमर हो गया। कोई प्रॉब्लम इसमें? वही कह रहा है। देखो ये एरोटिक या परमोली डायस्टोलिक मरमर, और मरमर तो दो ही चीज़ में हो सकता है, या तो एरोता में या परमोली में। ठीक है। अब क्या कह रहा है? एफ में लॉन्ग डायस्टोलिक मरमर ऑफ माइट्रियल एस्टिनोसिस आफ्टर ओपनिंग स्नैप। ये तो तुमको पता है कि ओपनिंग स्नैप किस में होता है? तो माइट्रियल एस्टिनोसिस में। ठीक है। ये याद हो गया ना अच्छे से? देखो यहाँ पर क्या था? यहाँ पे तुरंत हो रहा था, वाइब्रेशन हो रहा है ना, लेकिन इस पर थोड़ा सा डिले हो गया, तो इसको कहेंगे ओपनिंग स्नैप। ओपन होने में टाइम लगाया। ठीक है। अब क्या कह रहा है? ओपनिंग स्नैप हो गया। अब क्या कह रहा है? जी साउथ मिड डायस्टोलिक इनफ्लो मरमर आफ्टर द थर्ड साउंड। मतलब थोड़े समय के लिए डायस्टोलिक मरमर होता है थर्ड साउंड। S3 बोल दिया तो थर्ड साउंड,
थर्ड साउंड के बाद क्या हुआ, डायस्टोलिक Diastolic. मर्मर हुआ। ये तो नाम से ही पता चल गया। अब ये H. एच में कंटिन्यूअस मर्मर ऑफ द पेटेंट डक्टस आल्ट्रियोसस, कंटिन्यूअस मर्मर हो रहा है, कहीं पर भी रुक नहीं रहा, ना H3 पे ना OS पे, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, पेटेंट डक्टस आल्ट्रियोसस, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब अगला आगे अगले वीडियो में। ये बहुत